ये स्विफ्ट पेट्रोल है। ये मिस फायरिंग है। ये अभी हमने कोयल चेक किया है, स्पार्क प्लग खोल के चेक कर रहा हूँ। कोयल ओके है इसका। ये कोयल हमने चेक किया, मिसिंग नहीं है। स्पार्क प्लग चेक कर लेते हैं एक बार। तो देख रहे हैं वायरिंग के लिए पूरा कट करता है चूहा। पूरा वायरिंग में तार लगाया हुआ है ताकि चूहा कट ना करे। ये देख रहे हैं, ये भी तार लगाया हुआ है। ये पूरा ये चूहे से बचाने के लिए पूरा वायरिंग में कट लगाया हुआ, देख रहे हैं। ये पूरा ये देख रहे हैं, वायरिंग से बचाने के लिए देख रहे हैं। पूरे तार में, पाइप में, पूरे में वायरिंग लगाया है। मिस फायरिंग है, प्रॉब्लम है, चेक करना है। उसके बाद वायरिंग चेक करेंगे। और जैसे पहले गियर में जाके थोड़ा सा आरपीएम छोड़ते हैं तो मिसिंग करता है, प्रॉब्लम होता है। तो यही चेक करना। अभी कोयल चेक किए, अभी प्लग चेक करेंगे, उसके बाद वायरिंग चेक करेंगे कहीं वायरिंग तो नहीं कट कर रखा है। तो मिसिंग वाली गाड़ी है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब और कमेंट में बताएं।